भाई सैमसंग M31 भाई लेके आया आयन भाई एक और नंबर काम करते हैं। ग्लास डिस्प्ले वगैरह दोनों डाला है भाई ने। ग्लास लग गया, कंप्लीट हो गया। एक नंबर ये ले काम भाई। किया। एक नंबर काम कैसा हुआ? काम अच्छा किया है, डिस्काउंट भी दिया। डिस्काउंट भी मिला और डिस्प्ले वगैरह सब दोनों बढ़िया। फ़ोन का घर पे जितने फ़ोन है सबका काम इनके पास से हुआ।